अस्सलाम वालेकुम, आई एम शहजाद। आज की वीडियो स्पेशली ऑनर 9X के रिव्यू के ऊपर है। इसके अलावा आपको इसके फीचर्स और अनबॉक्सिंग भी मिलेगी। ऑनर 9X ऑफिशियली पाकिस्तान में एक ही वेरिएंट में लॉन्च किया गया था। 6 GB रैम के साथ 128 GB इंटरनल स्टोरेज है और इसकी जो ऑफिशियल प्राइस है 39,000 रुपीज़ है और मार्केट में यही फ़ोन डिस्काउंट के साथ मिल रहा है 37,000 रुपीज़ तक। लेकिन इस फ़ोन की अगर रीसेल वैल्यू को देखा जाए तो अगर आप आज से 6 मंथ बाद यूज़ करने के बाद सेल कर देंगे फ़ोन तो 25,000 रुपये से ज़्यादा ये फ़ोन सेल नहीं होगा आपका, क्योंकि हवावे और ऑनर ये सेम ही ब्रांड है और ऑनर 9S और हवावे Y9S बिल्कुल सेम फ़ोन बनाया गया है। 99% ये फ़ोन मिलता जुलता ही है और ये पहली बार नहीं हुआ कि ऑनर ने कोई ऐसा फ़ोन लॉन्च किया हो जो कि हवावे के फ़ोन से रिजेंबल करता हो, क्योंकि इसके तमाम फ़ोन तकरीबन 90% फ़ोन मिलते जुलते ही होते हैं और फीचर्स भी सेम ही होते हैं। इस फ़ोन की जो प्राइस है बहुत ज़्यादा है। इसके जो स्पेक्स हैं इस फ़ोन की प्राइस को सपोर्ट नहीं करते, क्योंकि इसकी जो मैक्सिमम प्राइस होनी चाहिए थी 28, 29 या मैक्सिमम 30,000 रुपीज़ तक ये फ़ोन होता तो सेल होता, क्योंकि इसकी सेल बिल्कुल भी मार्केट में नहीं है। क्योंकि हवावे Y9S के होते हुए और सेम प्राइस में ऑनर 9X कौन लेगा, कोई भी नहीं। इसलिए इस फ़ोन की सेल बिल्कुल भी नहीं हो पा रही। इस फ़ोन के डिज़ाइन की बात करें तो नो डाउट इसका डिज़ाइन अच्छा है और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत बेहतर है और इस फ़ोन का डिस्प्ले भी बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप इस पे गेम प्ले करना चाहते हैं, इसमें ऑनर ने टर्बो 3.06 भी इसमें दिया है, लेकिन वो भी बिल्कुल ना होने के बराबर है। उससे परफॉर्मेंस में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें अगर आप पबजी प्ले करते हैं तो इसमें स्मूथ प्लस हाई ऑप्शंस मैक्सिमम सेटिंग आपको मिल जाती है और मैंने खुद इस पे पबजी प्ले करके देखी है तो मुझे तो बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया और बिल्कुल भी गेम स्मूथ नहीं चलती और बिल्कुल भी, और बहुत से फ्लॉ आपको इसमें देखने को मिलेंगे। आप खुद इस पर देखिएगा और इसके अलावा मैंने इसकी अलग से वीडियो भी बनाई है पबजी पे, तो वो भी मैं अपलोड आपके लिए कर दूंगा। इस फोन का जो बेंच मार्क है 1,80,875 पॉइंट्स है, जो कि इस प्राइस में बहुत ही कम बेंच मार्क है और परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा पुअर है। आपको इसी बेंच मार्क में 20,000 रुपीज़ में भी यही फ़ोन मिल सकता है, क्योंकि इतने बेंच मार्क में तो आपको रियलमी का 5i भी मिल सकता है, तो फिर इतने पैसे क्यों खर्च किए जाएँ। इस फ़ोन की जो बैटरी है 4000 mAh की है और इसमें फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट नहीं दी गई, जबकि मी और शॉमी के बहुत से फ़ोन हैं जिनमें फास्ट चार्जिंग आपको मिल जाती है 20,000 रुपीज़ में। तो यही फ़ोन आपको 40,000 रुपये तक मिल रहा है और फिर भी इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं है। इस फ़ोन के जो ऑडियो साउंड्स की बात की जाए तो इसमें सिंगल रिंगर दिया गया है। इसमें स्टीरियो स्पीकर्स बिल्कुल नहीं है और ना ही डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट दिया गया है। इसमें जो रिंगर क्वालिटी है वो भी नॉर्मल दी गई, कोई आउट क्लास स्टीरियो क्वालिटी या इसमें सिंगल जो स्पीकर दिया गया उसकी कोई क्वालिटी बहुत ज़्यादा आउट क्लास नहीं है। ऑनर 9X में जो चिपसेट लगा हुआ है इसमें किरिन 710 दिया गया है, जो कि हुआवे ने Y9 प्राइम 2019 में यही चिपसेट दिया था और उस फ़ोन की प्राइस 30,000 रुपये और इस फ़ोन की 40,000 रुपये रखी गई, जस्ट कैमरे के फ़र्क के साथ। तो ये पुराना चिपसेट ही इसमें यूज़ किया गया है, तो उसकी परफॉर्मेंस भी वही होगी डेफिनेटली। इस फोन के कैमरे की परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो इसके जो कैमरे के जो कलर्स हैं वो रियल नहीं है। इसमें जो वाइट बैलेंस है कुछ ज़्यादा कर दिया गया है, ताकि इसको इसमें ये इन्होंने कॉपी किया है ओप्पो और रियलमी को, क्योंकि वो एक वाइट बैलेंस ज़्यादा करते हैं और रियल पिक्चर से हट जाते हैं और सेल्फी के लिए ज़्यादा वाइट वाइट सा कलर्स देता है ये वाला फ़ोन। मैंने इसकी पिक्चर्स भी बनाई है, वो भी इस वीडियो में आपको अपलोड करके मिल जाएंगी। मैं आपको ये वाला फ़ोन ऑनर 9X बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है और इसी प्राइस में आपको बहुत से अच्छे फ़ोन मिल सकते हैं। मेरी जो बेस्ट ओपिनियन है आपके लिए, इसी प्राइस रेंज में आपको MI का Note 8 Pro लेना चाहिए, जो कि 6 GB 128 GB वाला जो वेरिएंट है वो इसी प्राइस में आपको फ़ोन मिल जाएगा और उसकी परफॉर्मेंस इससे बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो मेरी बिल्कुल भी ये ओपिनियन है इसके बारे में कोई अच्छी नहीं है। ओवरऑल ये फ़ोन बहुत ज़्यादा पुअर परफॉर्मेंस रखता है और इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है। तो चलिए बाकी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। सब्सक्राइब कीजिए दी शॉपिंग चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकॉन में, ताकि आप देख सको मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग और रिव्यू सबसे पहले। ऑनर 9X पाकिस्तानी वेरिएंट वाला बॉक्स है ये। इसका प्रोडक्ट कोड है STKLX3। इसकी एसेसरीज में मिलता है आपको सिम इजेक्टर, वारंटी कार्ड, यूज़र गाइड, सिलिकॉन का बना हुआ बैक कवर, 10 वाट का USB पावर अडाप्टर, USB डाटा केबल C टाइप, 3.5 मिलीमीटर ऑडियो जैक हैंड फ्री। स्क्रीन प्रोटेक्टर फिल्म मोबाइल की स्क्रीन पर पेस्ट है। अब फॉर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डायनामिक एक्स डिज़ाइन है, ये सफ़ायर ब्लू कलर है। इसके अलावा आपको मिडनाइट ब्लैक कलर भी मिल सकता है। स्मूथ बैक पैनल है,
पर्ल एक्स इफेक्ट देता है, डिफरेंट एजेस से एक्स लिखा हुआ आपको नजर आएगा। 3D कर्व्ड बॉडी है इसकी, बैक साइड से कर्व्ड है ये, और डायनामिक पैटर्न और कंफर्टेबल डिज़ाइन है इसका। आई कैचिंग प्रिज्मेटिक लुक देता है, और ये वाला फ़ोन स्मूथ कर्व्स हैं, और इसकी जो बैक है ग्लास की बनाई गई है। इसका जो फ्रेम पॉलिश्ड एल्यूमिनियम का बना हुआ है, ग्लॉसी फिनिश है इसके फ्रेम की। और इसकी जो बॉडी डायमेंशंस को देखें तो फ्रेम की लेफ़्ट साइड बिल्कुल प्लेन है, और फोन का जो बॉटम पे आपको 3.5 मिलीमीटर का होल मिलेगा ऑडियो जैक लगाने के लिए। और इसके अलावा साथ माइक्रोफोन दिया गया है, और सेंटर में चार्जिंग स्लॉट है, USB Type-C आपको कनेक्टर लगेगा इधर, और साथ रिंगर दिया गया है। फ्रेम की राइट साइड पे पावर की और वॉल्यूम कीज़ हैं, और फ्रेम की जो अपर साइड है इस पे डेडिकेटेड माइक के अलावा साथ आपको पॉप अप सेल्फी कैमरा के लिए आपको होल नज़र आएगा, उसके साथ सिम स्लॉट भी दी गया है। इस फ़ोन की जो डायमेंशन है, अगर इसकी हाइट को देखा जाए तो 163.5 मिलीमीटर इसकी हाइट है, और 77.3 मिलीमीटर इसकी विड्थ है, 8.8 मिलीमीटर इसकी डेप्थ या मोटाई है, और इस फ़ोन का जो अप्रोक्सीमेटली वेट है इंक्लूडिंग बैटरी 197 ग्राम है। ऑनर 9X के डिस्प्ले को देखा जाए तो ये ड्यूरेबल स्क्रीन है इसकी, और 6.59 इंच का FHD प्लस फुल व्यू डिस्प्ले है, IPS LCD टच स्क्रीन है, और यूज़र इंटरफेस आउट क्लास है। और इसका जो डिस्प्ले है नियर बेजल लेस और फुल फ्रंट एज टू एज ग्लास है, और इसकी स्क्रीन बिल्कुल फ्रंट पे फुल एजेस हैं, और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 91% है। इसमें ब्लू लाइट फिल्टर्स भी दिया गया है, और TUV रेनलैंड सर्टिफाइड है इसका डिस्प्ले, और प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास बिल्कुल भी नहीं लगा हुआ। डिस्प्ले का जो रेजोल्यूशन है 1080x2340 पिक्सल्स का है, और 391 ppi पिक्सल डेंसिटी है इसके डिस्प्ले की, और इसमें इस फोन के जो एस्पेक्ट रेशियो है वो है 19.5.9। ऑनर 9X में हाईटेक बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन है, इसमें रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, लेकिन इसमें फेस अनलॉक की सिक्योरिटी आपको नहीं मिलती। सेंसर में एक्सेलेरोमीटर है, जायरो, प्रॉक्सिमिटी और कंपास दिया गया है। ये वाला फ़ोन है हाइब्रिड ड्यूल सिम सपोर्ट करता है, दोनों सिम नैनो लगा सकते हैं, और सेकंड सिम की जगह पे माइक्रो SD मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, 512 GB तक ये सपोर्ट करेगा, और दोनों सिम पे ड्यूल वोल्ट रियल सिम 4G सपोर्ट है। इस फ़ोन की जो बैटरी है 4000 mAh की है, नॉन रिमूवेबल बैटरी, और ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता फ़ोन। अगर आप इस फ़ोन को 30 मिनट के लिए चार्जिंग पर लगा दें तो ये 15% फ़ोन चार्ज होता है। इस पर आप 120 घंटे म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं, और 13 घंटे वीडियो प्ले कर सकते हैं, और 3G पे आप कॉल कर सकते हैं 24 घंटे तक। और इसकी जो आप गेमिंग प्ले करना हो तो 8 घंटे आप गेमिंग प्ले कर सकते हैं इस फ़ोन पर। ऑनर 9X में किरिन 710F की चिप लगा हुआ है, और ये 12 nm की टेक्नोलॉजी है, और इसमें जो CPU है 2.2 ऑक्टा कोर इसमें CPU दिया गया है, और इसमें जो GPU सपोर्ट है Mali G51 MP4 की लगी हुई है। ऑनर 9X में ट्रिपल AI रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, और LED फ्लैश लाइट भी साथ में मिल जाती है। इसका जो मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का है, 1.8% के साथ वाइड कैमरा है इनफैक्ट ये, और इसका जो सेकंड कैमरा दिया गया है 8 मेगापिक्सल का दिया गया है, और ये सुपर वाइड एंगल कैमरा है 2.4% के साथ। इस फोन का जो थर्ड कैमरा है 2 मेगापिक्सल का, इनफैक्ट ये डेप्थ सेंसर लगा हुआ है 2.4% के साथ। रियर कैमरा फीचर्स को देखा जाए तो इसमें ऑब्जेक्ट्स आइडेंटिफिकेशन आपको मिल जाती है, और इसके अलावा फ्लैश लाइट सेटिंग, AI मोड, नॉर्मल फोटोग्राफी में देखा जाए तो अप टू 6x जूम सपोर्ट भी है, पोर्ट्रेट मोड, ब्यूटी मोड, नाइट मोड भी आपको इसमें मिल जाता है, और अपर्चर भी सेटिंग कर सकते हैं इसमें, और वीडियो मोड, पैनोरामा, टाइम लैप्स, स्टिकर लगा सकते हैं, स्लो मोशन वीडियो भी बना सकते हैं, HDR, फिल्टर्स, प्रोफेशनल मोड, लाइटिंग, पेंटिंग और मूविंग पिक्चर भी ले सकते हैं। ऑनर 9X का जो सेल्फी कैमरा है वो पॉपअप है, और ये ऊपर से पॉपअप होता है, और ये फ्री फॉल प्रोटेक्शन के साथ है। ये 16 मेगापिक्सल का कैमरा है इसका 2.2% के साथ। फ्रंट कैमरा फीचर्स में अगर देखा जाए तो नॉर्मल सेल्फी, फ्लैश लाइट सेटिंग भी है, पोर्ट्रेट मोड, वीडियो मोड, नाइट मोड भी दिया गया है इसमें।